हेलो दोस्तों, आज की वीडियो के विच तुहानूं आपां स्कॉर्पियो एन बेस मॉडल Z2 के जिहड़े आपां नूं 4 स्पीकर मिलते हैं वो जी साउंड क्वालिटी चैक करवावांगे किवें दी आपां नूं इसदी साउंड क्वालिटी मिलती है, किवें दी बेस मिलती है एंड सीएस दा म्यूजिक ला के तुहानूं चैक करवाउने आ। करो चैक। बहुत ही वधिया आपां नूं इसदी साउंड क्वालिटी मिलती है, बेस भी आपां नूं काफ़ी वधिया मिलती है। मैं इस टाइम फुल आवाज़ की हुई सी फिर भी इसदी आवाज़ फट नहीं रही सी। बहुत ही वधिया इसदी साउंड क्वालिटी है। बाकी तुसीं दस्सो कमेंट दे विच तुहानूं इसदी साउंड क्वालिटी किवें लगी।